नमस्कार भाइयों, लोधी पिजन केयर में आपका स्वागत है भाई। आज मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ भाई। सर्दी का मौसम चल रहा है भाई, सभी के कबूतर बीमार चल रहे हैं, सर्दी में सूखे में आ रहे हैं, नज़ला हो रहा है, जुकाम हो रहा है भाई। और वीडियो भाई पहले भी पड़ी हुई है मेरे चैनल पर, सर्दियों में क्या दवाई देनी चाहिए भाई। मेरे पास ये है कैप्सूल रेस्टाक्लीन। ये कैप्सूल रेस्टाक्लीन है, ओनली मैं परमानेंट देता ही हूँ कबूतरों के लिए भाई, हफ्ते में दो से तीन बार। तो भाई जैसे कि कबूतर के लिए ज़्यादा सर्दी हो रही है, सूखा में ज़्यादा आ रहा है, बाकी तो नॉर्मल कबूतरों के लिए भाई जैसे बता रखा है मैंने, वीडियो पहले भी गिर रखी है, उस हिसाब से देना है। 2 से 3 बार पानी में घोल करके दे दें। तो भाई मैंने ये कैप्सूल निकाला है भाई, एक कैप्सूल निकाला है। और भाई ये सरंज है मेरे पास। इस सरंज को भाई ऐसे निकालना है, ऐसे। इस सरंज को मैंने निकाल लिया, अलग कर लिया भाई। उसके बाद भाई इस कैप्सूल को खोलना है। कैप्सूल खुल जाता है भाई। खोलने के बाद भाई कैप्सूल के लिए इसमें घेरना है भाई, सरेंज के अंदर। सरेंज के अंदर घेर लेना है। और भाई एक कबूतर को आधा ही कैप्सूल देना है। बाकी मैंने 2 कबूतरों के लिए बनाया है ये। और पानी होना चाहिए 10 ml आधे कैप्सूल में। 2 कबूतरों के लिए मैंने बनाया है, तो 20 ml पानी लूँगा, 10 ml पिला दूँगा। ठीक है भाई। इसमें पानी लेके भाई इसको अच्छी तरह से घोल लेना है भाई। इसको अच्छी तरह से घोल लेना है, जो कि दवाई भाई इसमें मिक्स हो जाए। मिक्स होने के बाद भाई ये मेरा पट्टा है, ये वाला थोड़ा सूखे से मारा है, सर्दी में आ रहा है ये वाला। ठीक है भाई। इसको भाई 10 ml पानी मारना है। इसके लिए भाई 10 ml पानी मारना भाई इसके लिए। ये छोड़ दिया बच्चों ने जो कबूतर। और भाई मैं पिछले हफ्ते इस बच्चे को दवा देके गया था भाई, और इसकी कंडीशन ये है कि काफ़ी सुधार है इसकी कंडीशन में भाई। ठीक है, पहले की अपेक्षा काफ़ी सुधार है। आज मैं फिर देता हूँ इसके लिए भाई। बाकी तो भाई मैं पानी में घोल के देता हूँ सबके लिए। ठीक है भाई।